वो सिर्फ पाँव पे भी लगा सकते हैं। पाँव पे अच्छी तरह, दोनों पाँव पे मसाज करके अच्छी तरह, तो आपने ऊपर सॉक्स डाल देनी है, या आपने कोई गर्म कपड़ा उनके ऊपर, पाँव के ऊपर डाल देना है। तो इससे बच्चे को सर्दी नहीं लगेगी। तो आप ये करके देखें, जरूर आपको फायदा होगा। तो आपने कमेंट में बताना है आपको कैसा लगा, और मेरी वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करना है, लाइक करना है और सब्सक्राइब करना है। शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद है खैरियत से होंगे। टेस्टी किचन में वेलकम हो आपका। जी व्यूअर्स, सर्दी आ चुकी है। बच्चे, आपको पता है बच्चों को ज्यादा सर्दी लगती है। तो आपके लिए मैं टोटका लेकर आई हूँ जो आप घर में बनाएंगे। ये दो माह से ऊपर बच्चों के लिए है। 2 माह से ऊपर बच्चों के लिए, 5 साल तक ये आप टोटका कर सकते हैं। तो ये टोटका जो मैं लाई हूँ आपके लिए, ये मैं आपको बताती हूँ। बच्चे अंग्रेजी दवाइयाँ खा खा के तंग आ चुके हैं, उनके लिए मैं ये लेकर आई हूँ जो मैं घर में बनाऊंगी अपने घर की चीजों से। तो ये सिर्फ आपने इसको बच्चों को खिलाना नहीं है, ये सिर्फ आपने इसकी मालिश करनी है, उसकी चेस्ट की, पाँव की, और आप जहां भी उसकी मसाज कर सकते हैं। अच्छी तरह आपने मसाज करना है इसका। तो सबसे पहले मैंने लिया है अजवाइन। अजवाइन मैंने 1 चम्मच लिया है। आपने ये वाला चम्मच डालना है। 1 चम्मच मैंने अजवाइन लिया है। 2 से 3 चम्मच मैंने लिए हैं तेल के। सरसों का तेल है, आपने सरसों का तेल यूज करना है। तो आप दूसरा तेल भी यूज कर सकते हैं, जैतून का तेल भी ले सकते हैं। तो इसके बाद मैंने लिए हैं लहसुन के जब्बे। छोटे छोटे मैंने पीस कर लिए थे। ये मैंने 3 से 4 लिए थे, तो मैंने इसको छोटा छोटा पीस कर लिया था। अब हम रेसिपी की तरफ आते हैं। ये मैं कैसे और किस तरीके से बनाऊंगी मैं आपको बताऊंगी। जी व्यूअर्स, शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले हम इसमें घी को अच्छी तरह गर्म करेंगे। आपने अच्छी तरह करना है। इसमें दरअसल मैंने थोड़ा सा दूसरा ऑयल भी डाला है, जैतून का तेल। मैंने 2 तेल मिक्स किए हैं, एक जैतून का तेल है और दूसरा मैंने इसमें सरसों का तेल डाला है। तो आप सरसों का तेल भी ले सकते हैं। इसके बाद घी को अच्छी तरह गर्म होने देने हैं आपने। इसके बाद आपने इसमें लहसुन के जब्बे डालने हैं। इसको आपने अच्छी तरह आपने जलाना है। इसको अच्छी तरह ब्राउन करना है। ये आप बच्चों को सीने पे, कमर पे, पाँव पे इसकी मालिश भी कर सकते हैं। मालिश करके आपने इसके पाँव को अच्छी तरह आपने ढक लेना है, जिस्म को भी ढक लेना है किसी गर्म कपड़े से। तो उसके बाद आपने आधे घंटे बाद उसको, बच्चे को आपने नहलाना है। तो ये मालिश करेंगे, बच्चे की सेहत भी होगी, तो बहुत फायदा भी होगा। ये हमारा लहसुन काफी हद तक हो चुका है, ब्लैक हो चुका है। मैं आपको दिखा देती हूँ, ये देखें, ये हो चुका है। अब मैं इसमें अजवाइन डालूंगी 1 चम्मच। इसको आपने ये हमारे सारे जो भी टोटके हैं, ये हमारे बड़ों के हैं, वो ये यूज करते थे ज्यादातर। तो पहले तो आपको पता है इतनी ज्यादातर टोटके ही घर में यूज करते थे, लेकिन अब लोग कम करते हैं। तो आपने अगर जिस्म पे मालिश नहीं कर सकते, तो आपने सिर्फ पाँव पे भी कर सकते हैं। ये अब हमारा काफी हद तक हो चुका है। अब इसको मैं छान लेती हूँ। मम्मा जी, अब मैं इसको छानने लगी हूँ।
अब आपने इसको ठंडा करना है, अच्छे तरीके से इसको ठंडा करना है। जी व्यूअर्स, मैंने इसको ठंडा कर लिया है। ये देखें, इसको मैंने ठंडा कर लिया था। तो इसमें मैंने जैतून का थोड़ा सा तेल डाला है, थोड़ा सा मैंने इसमें सरसों का तेल डाला है, मैंने थोड़ी सी 1 चम्मच अजवाइन डाली है, और 3 से 4 मैंने दाने उसको छोटे छोटे पीस किए थे, वो मैंने छोटे छोटे पीस करके वो डाले हैं। ये मेरा तेल बना है। ये जो बच्चों 2 माह से ऊपर बच्चों के लिए है कि आप बच्चों की मालिश कर सकते हैं, चेस्ट की, कमर की, बाजुओं की और टांगों की। तो आप इन्हें अच्छी तरह मसाज करना है। अगर जो नहीं भी कर सकते, मैं उनके लिए भी बता रही हूँ कि वो सिर्फ पाँव पे भी लगा सकते हैं। पाँव पे अच्छी तरह, दोनों पाँव पे मसाज करके अच्छी तरह, तो आपने ऊपर सॉक्स डाल देनी है, या आपने कोई गर्म कपड़ा उनके ऊपर, पाँव के ऊपर डाल देना है। तो इससे बच्चे को सर्दी नहीं लगेगी। तो आप ये करके देखें, जरूर आपको फायदा होगा। तो आपने कमेंट में बताना है आपको कैसा लगा, और मेरी वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करना है, लाइक करना है और सब्सक्राइब करना है। शुक्रिया।